स्वागत है दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में। तो हम निकल चुके दुकान के लिए और हम पहुंच गए हैं दुकान। और ये सबसे पहले जो हमारे पास ये आईफोन 13 आता है जिसकी बैटरी फुली हुई थी, चलो इसको करते हैं फटाफट। भैया ने बोला कि आधे घंटे में हमको ये रेडी होना। चलो इसको खोलते हैं। तो हमने खोल लिया है और इसकी पुरानी बैटरी है और ये इसकी नई बैटरी है और हमने आधे घंटे में इसको कर तो दिया है रेडी। और अगर आपको भी कोई आईफोन का काम कराना हो तो हमको कांटेक्ट कर सकते हैं। बाय बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।